अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं? ठीक है। अच्छा, आज हम आपको बताएंगे गत्ते वाली गैस्केट और जेनुइन गैस्केट में क्या फ़र्क होता है। जैसा कि आप अभी देख रहे हैं, हम इसकी जेनुइन गैस्केट इसमें फ़िट कर रहे हैं। ये D17 इंजन है होंडा का। जब आप हेड और ब्लॉक फेस नहीं कराते तो कोशिश किया करें जेनुइन गैस्केट इसमें फ़िट किया करें, क्योंकि गाड़ी की पिक वगैरह ठीक रहती है। जब आप गत्ते वाली गैस्केट फ़िट करते हैं तो आपकी गाड़ी की पिक नहीं रहती। कोशिश करें जेनुइन गैस्केट फ़िट किया करें। जब ब्लॉक